નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રની કાવ્ય તે આ કાવ્યનું નામ છે કદમ મિલાકર ચલના હોગા આ કાવ્યના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડીયો લાઈક કરો શેર કરો અને

पहलो प्रश्न कवि किसमें पलने की बात करता है तो जवाब ऑप्शन घ पीड़ाओ तो पूरा वाक्य में जवाब लखे तो जवाब आवशे के कवि पीड़ाओ में पलने की बात करता है त्यार पछी बीजो सब कुछ न्योछावर करके कुछ न ना मांगना कैसा गुण है जवाब मावसे ऑप्शन घ पावस वाक्य सब कुछ न्योछावर कर, करके कुछ न मांगना पावस गुण है त्रिजो में दूसरों के लिए क्या अर्पण करना होगा तो जवाब मावसे ऑप्शन घ तन जवाब हमें दूसरों के लिए तन मन अर्पण करना होगा चौथा प्रश्न कवि ने मनोरथों को कैसा मानने के लिए कहा है तो जवाब ऑप्शन समान जवाब कवि ने मनोरथों को समान मानने के लिए कहा है त्यार नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न प्रलय की घोर घटाओं का क्या अर्थ है जवाब प्रलय की घोर घटाओ का अर्थ है ऐसा भयंकर वातावरण जिसमें आगे बढ़ना मुश्किल लगता हो बीजो प्रश्न हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए क्या करना होगा जवाब हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए हमें साहस और बहादुरी के साथ जीने के लिए तैयार होना पड़ेगा त्यार प्रश्न क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कवि का क्या तात्पर्य है जवाब क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कवि का तात्पर्य है कि हमें न मामूली जीत से खुश होना है और न लंबे समय तक हारने पर आशा तथा धैर्य गवाना है चौथो प्रश्न यात्री क्या है जवाब यात्री का ध्येय अपना सब कुछ न्योछावर करने की भावना से प्रगति पथ पर निरंतर आगे बढ़ना है पांचवा प्रश्न परोपकार के लिए हमें जीवन को क्या गलाना जलाना होगा जवाब परोपकार के लिए हमें जीवन को वहां गलाना जलाना होगा जहाँ जीवन की सैकड़ों आहुतियां दी जा रही हो त्यार नंबर त्र निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न छे पवो के तले अंगारे का अर्थ बताइए जवाब अह अपन जो प्रश्न पूछे जवाब जो कोई बड़ा काम करने के लिए नाकोचने चबाने पड़ते हैं मार्ग में अनेक अड़चने और बाधाएं आती है इनका सामना करने के लिए मनुष्य को तरह तरह के कष्ट उठाने पड़ते हैं। पावो के तले अंगारे का अर्थ कार्य सिद्ध करने के लिए कि ये जाने वाले प्रयासों और कष्टों से है त्यारछी बीजो प्रश्न कवि अरमानों के बारे में क्या कहता है जवाब मनुष्य के कई तरह के अरमान होते वह जीवन में बहुत कुछ करना और पाना चाहते हैं पर हम सबको साथ लेकर उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होंगे तो हमारे सामने सामूहिक हित की बात होगी इस महान कार्य की पूर्ति के लिए हमें व्यक्तिगत अरमानों को सार्वजनिक अरमानों में विलीन कर देना होगा अर्थात निजी अरमान को त्याग देना होगा ત્યાર પછી तीसरा प्रश्न प्रगति के बारे में क्या कहते हैं जवाब प्रगति के बारे में कवि कहते हैं कि इसके लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए हमें कभी इस बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए कि उसकी शुरुआत कब करनी चाहिए और वह कब समाप्त होगी इसके लिए यह चिंता नहीं करनी चाहिए कि उसमें कितनी मेहनत करनी पड़ेगी त्यार प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छह वाक्यों में उत्तर दीजिए पहलो प्रश्न छे कवि कदम मिलाकर चलने के लिए क्यों कहते हैं जवाब हमारे देश में अनेक भिन्नता है अनेक राजनीतिक दल है सब सबके अपने अपने विचार है लेकिन देश की उन्नति करनी है तो इन भिन्नताओं को भूलना होगा सबको एक होकर देश के बारे में सोचना होगा जब तक एकता की भावना नहीं होगी तब तक हम एक साथ लक्ष्य की ओर नहीं बढ़ सकेंगे इसीलिए कवि देशवासियों को कदम मिलाकर चलने के लिए कहते हैं त्यार बीजो प्रश्न पावस बनकर ढलना होगा का आशय स्पष्ट कीजिए जवाब पावस प्रकृति का परोपकारशीलता का रूप है बादल सबका भला करने की भावना से बरसते हैं। पावस का उदाहरण देने में कवि का आशय देश के युवकों को बादल की तरह बनने का संदेश देता है कवि चाहते हैं कि हमारे युवक अपने स्वार्थ भूल कर देश के पीड़ितों की पीड़ा दूर करने में लग जाए वे बिना किसी आकांक्षा के अपने जीवन को देश पर न्योछावर कर दे तीजो प्रश्न काव्य में व्यक्त राष्ट्र प्रेम का वर्णन कीजिए कवि को अपने राष्ट्र से गहरा प्रेम है उसकी प्रबल इच्छा है कि किसी भी तरह उसके देश की उन्नति हो उसके देशवासी आगे बढ़े भले इसके लिए कितने भी बलिदान देने पड़े हम कंटिली राह पर चलने से न घबराए हम अपने व्यक्तिगत इच्छाओं को महत्व न देकर केवल अपने राष्ट्र के विकास की बात सोचे इस प्रकार कदम मिलाकर चलना होगा काव्य में राष्ट्रप्रेम की सुंदर अभिव्यक्ति हुई है त्यार पछी चौथो प्रश्न कदम मिलाकर चलने में कौन सी कठिनाइया झेलनी पड़ती है जवाब कदम मिलाकर चलने में प्रलय किसी घोर घटाओ में आगे बढ़ना पड़ता है पाव के नीचे तेज धूप अंगारों की तरह लगती है पहाड़ जैसी विपत्तियों का सामना करना पड़ता है अपने मान सम्मान का भेद भूलना पड़ता है પવિત્ર અરમાન કુરબાની પડતી હૈ પ્રકાર કદમ મી તરત તરફ કી કઠિનાઈયા ઝેલની પડતી હૈ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ અગિયારમો વિષય છે હિન્દી તેમાં કાવ્ય તેર છે તેમના સ્વાધ્યયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાર્ટ ચૌદની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો